तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। तो आज ये मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका पंखा भी चलता है वो आवाज़ करता है, टक टक या गड़ गड़ की आवाज़ करता है, तो उसकी रीज़न क्या है और क्यों करता है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने चेक करना है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा ताकि आपका वक्त ज़ाया ना हो। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने चेक करना है, ये कैपेसिटर भी ना बाज़ दफ़ा यहाँ पे ये देखिए नीचे लगा होता है, और जब चलता है ना पंखा तो ये साथ में घिसता है तो इसकी आवाज़ आती है। तो इसकी आवाज़ ना कम आती है, और अगर ज़्यादा गिड़ की आवाज़ आए ना तो आपने इसका टापा चेक करना पंखे का। यहाँ पर अगर दरार पड़ी हो ना, ये देखिए यहाँ पर पंखे के ऊपर दरार पड़ी है, तो जब चलता है ना तेज़ में तो ये जो दरार है ना ये धड़क मारती है, यानी कि इस तरह करती है, ऊपर नीचे होती है ये दरार इसकी, तो वहाँ से आवाज़ पैदा होती है। तो इसे आपने किस तरह रिपेयर करना है। और इसके अलावा एक और इसका रीज़न भी होता है कि इसके जो बैरिंग के अंदर ना ढलक होती है, ठीक है, यानी कि प्ले होती है, इसके अंदर भी थोड़ी सी प्ले है। तो चलिए इसे ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसका जो मेन रीज़न है वो क्या। बाकी 3 रीज़न होते हैं। एक ये इसका जो कैपेसिटर है वो पंखे के साथ ऊपर प्लेट के रगड़ खाता है। दूसरा ये इसके दरार पड़ जाती है किसी वजह से। अगर आप बैरिंग चेंज करवाते हैं किसी कारीगर मैकेनिक से, इलेक्ट्रिशियन से, तो वो थोड़ा कि जब सर्व करता है ना तो ये दरार पड़ जाती है और वो आपको बताता नहीं है। हालांकि इसका बहुत ही आसान हल है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए पंखे को पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए एक इसका ये पेच है, एक ये पेच है, ये पेच 3 पेच लगे होते हैं, और 2 ये 6 जो पेच हैं ये इसके विंग के होते हैं, इसके जो पर होते हैं। और उसके बाद एक ये इसका पेच होता है, ये भी अपने ओपन कर लेना है, ठीक है। और उसके ये कनेक्शन वगैरह आपने बाहर निकाल लेने हैं ऊपर वाली वायर से, ताकि इसका ये हिस्सा बाहर आ जाए। तो तीनों जो पेज हैं वो मैंने इसके खोल लिए हैं, ये वाला भी मैंने खोल लिया है जहाँ से। अब इस टिक्की को खोलना है। इसे खोलने के लिए आपने इस तरह सिंपली एक हाथ आपने यहाँ पे रखना है और एक आपने इस तरह दबा के तो ज़ोर लगाना, ठीक है, इस तरह। तो ये जो आपकी टिक्की है वो खुल जाएगी। तो टिक्की खोलने के बाद आपने हथौड़ी लेनी है, हथौड़ी छोटी लेनी है, बड़ी नहीं लेनी वरना ये टूट जाएगी। तो आपने इस तरह ना पक्के के हर तरफ गोलाई में ये मारना है। तो ये देखिए इसकी जो प्लेटें हैं वो बाहर आ गई हैं, ठीक है। इसका जो बैरिंग साइज़ है, जहाँ पे बैरिंग होता है ना वो थोड़ा लूज़ है, तो किस तरह से वो टाइट करना है वो आपको मुकम्मल गाइड करूँगा। इसकी निशानी ये है कि ज़रूर करवाते ही ये जो प्लेटें हैं खुल गई हैं, वरना ये बहुत मुश्किल से खुलती हैं। यहाँ पे पुलर एक मिलता है प्लेटें निकालने वाला, वो लगाना पड़ता है। यहाँ बहुत ही मतलब कि कोशिश करना पड़ती है, कोई 10-15 मिनट के साथ में घुलना पड़ता है, लड़ना पड़ता है तो तब जाके ये प्लेटें अलग होती हैं। तो दोस्तों ये मैंने भाई इसे ओपन कर लिया है। तो इसका ये वाला बैरिंग साइज़ भी लूज़ है, किस तरह आपने करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसका ये वाला भी लूज़ है, ये देखें इसके अंदर कितनी प्ले है, ये देखें ये प्ले आपको नज़र आ रही है ना, ये ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। इसका जो स्टेटर है वहाँ पर भी आप इजीली देख पा रहे हैं। तो इस प्लेट को बाहर निकालने के लिए आपने एक हाथ यहाँ पे रखना है, ठीक है, या यहाँ पे कुछ चीज़ रखने और इस तरह घुमाना ना, इसे आपने पकड़ना है। तो ये जो स्टेटर है खुल जाएगा, ये इसका जो गुटका है राड है वो बाहर आ जाएगा और प्लेट इजीली बाहर आ जाएगी। तो ये राड अलग कर लिया है। अभी सिंपली क्या करना है कि कोई इस तरह का आपने टोटा लेगा ना पाइप का, ठीक है। तो इस तरह से ये तमाम वायरस के अंदर से गुजार के ना, तो इस तरह कर देना है। इससे क्या होगा, जो अंदर से मोटर की वायर बाहर निकली ना वो टूटेगी नहीं। और इस तरह आपने इसे रख लेना है। और जिसकी प्लेट है इसके ये सुराख है, इसके अंदर कोई भी पेचकस या लोहे का टुकड़ा रख के ना ऊपर से हथौड़ी की ज़रब करनी है, ये प्लेट जो आपकी वो नीचे चली जाएगी। तो इस तरह जो दोनों प्लेटें हैं वो बाहर निकाली हैं मैंने, और इसके जो अंदर का साइज़ है ना वो थोड़ा लूज़ हो चुका है। तो किस तरह से आपने वो टाइट करना है वो अब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बाहर तो इसका जो साइज़ है वो आपने ठीक करने के लिए इस तरह प्लेट को खड़ा करना है और स्टील का केल लेना है, लोहे का ना स्टील का, यहाँ पे रख के तो ऊपर से ना आपने ज़रबे लगानी है हल्की हल्की। तो क्या होगा कि नुक्ते पड़ जाएंगे, छोटे छोटे सुराख पड़ जाएंगे। तो जैसे आप बैरिंग ठोकेंगे ना
तो उनके साथ घिसेगा वो, और जो साइज़ है बैरिंग का वो टाइट हो जाएगा। टाइट होने के बाद जो आपका लूजिंग वाला मसला वो सॉल्व हो जाएगा, और दोबारा आप पंखे को बंद करके तो उसे चला सकते हैं। इस तरह जो आपकी ये गड़गड़ की आवाज़ है वो ख़त्म हो जाएगी। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह की मज़ीद इलेक्ट्रिकल के हवाले से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर लें। मिलती है आपको एक नेक्स्ट नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।